नाजरीन, यहां आपको मुल्तान से खबर दे रहे हैं, जहां स्टेज अदाकारा ईमान शाह की गाड़ी की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जाँ बहक हो गया। पुलिस ने अदाकारा को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। अदाकारा को मेडिकल टेस्ट के लिए निश्तर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मासूम शाह रोड पर अदाकारा ईमान शाह की गाड़ी ने मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी, जिसके नतीजे में 40 साला शख्स नवीद जाँ बहक हो गया। वाकये की इत्तला पर पुलिस भी मौके पर पहुंच गई, जिसने अदाकारा और उसकी गाड़ी को कब्जे में ले लिया। पुलिस हुक्काम के मुताबिक हादसा तेज रफ्तारी के बाइस पेश आया, जबकि अदाकारा नशे में थी, जिसके पास ड्राइविंग लाइसेंस भी मौजूद नहीं था। पुलिस ने अदाकारा की गाड़ी से शराब की बोतलें भी बरामद कर ली हैं, जबकि दूसरी तरफ पुलिस ने अदाकारा ईमान शाह के खिलाफ मुख्तलिफ दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया, जबकि अदाकारा को मेडिकल के लिए निश्तर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया।